खांसी ठीक करने के लिए एक घरेलू उपाय बता रही हूँ, उसको आप ध्यान से सुने। उसके लिए चाहिए हमें काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा शहद। एक बाउल में थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा शहद लेकर उसे आप अच्छी तरह मिक्स करें। उसकी आप चटनी ऐसे मिक्स करने के बाद जब ये चटनी सी बन जाए तो उसे आप चम्मच में डाल के और चटनी की तरह खाते रहें। इससे आपको खांसी में बड़ी जल्दी ही आराम मिलेगा।